भगवान कन्हैया की याद केंद्र सरकार। तुम्हें नहीं पता है राधा रानी बोली है कि मोही नागिन बन के कैसे गई गाना मोहन तेरी बात सुनिया। क्या बात है माताओं में, क्या नहीं बोल रही हो? भैया लोगों माताओं बहनों मोहिना और राधा बोली अरे
राम भैया और ग्राम खिजरपुर से आए हुए हैं, खिजरपुर से। तुम्हारे बाद मेरा कार्यक्रम भैया के वहाँ चल रहा था कमेटी का, और वहीं से जो आए हुए हैं 21 मुद्राओं का स्वागत हम कर रहे हैं। और ये भाई हमारे रमेश सिंह, इनकी तरफ से 21 मुद्राओं का स्वागत ग्राम मिलकिया के रहने वाले। आप सभी लोग आरती के लिए खड़े हो जाओ, आरती करो भगवान की। और जरा